अरे बच्चों जल्दी बताओ मैं किसका पापा हूँ। अरे तुम मेरे डॉक्टर पापा हो। पापा अब घर चलो। अरे बच्चों तुम बताओ मैं किसका पापा हूँ। अरे तुम तो मेरे फायर ब्रिगेड पापा हो। सही जवाब। पापा अब घर चलो। अब तुम बताओ मैं किसका पापा हूँ। अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कॉमेंट में आई लव पापा लिख दो। अरे तुम मेरे चोर पापा हो। नहीं, मैं एक पुलिस हूँ। अब तू जेल में चल।